हेलो दोस्तों, आज मैं बताऊंगा लैपटॉप पे रैम कैसे अपग्रेड करते हैं। ये HP की लैपटॉप है, HP ProBook 440G4। इसका रैम अपग्रेड करने जा रहा हूँ। इसको ओपन कैसे करते हैं आपको देखिए, बैक साइड में एक स्क्रू है, इसको ओपन कीजिए। ठीक है, इसका रैम अपग्रेड करना हो या आपको चेंज करना हो, बस आपको रैम निकालिए। मैंने ये रैम लिया, 4 GB थी, 4 GB और लगा रहा हूँ, 8 GB हो जाएगा। ये यहाँ पे एक स्लॉट है, इसमें इस सिस्टम में 2 स्लॉट है, 1 2। ठीक है, आपको रिप्लेस भी करना हो तो रिप्लेस भी कर सकते हैं इससे। ठीक है, इसमें ये वाईफाई है। उसके बाद ये पैक करते हैं, लॉक होता है साइड साइड में लॉक। पहले इधर से बैठाते हैं, फिर इधर साइड से दबा के पुश करते हैं। देखो अभी फूला हुआ है, ये दबाया, फिर उसके बाद स्क्रू टाइट कर देना है। ये अब और टाइट कर दीजिए। ऑन करके देख लेता हूँ ऑन हो रहा है। ठीक है, लाइट ऑन हो गया पावर का, ये HP आ गया। थैंक यू गाइस। ऐसी वीडियो, टेक्निक वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड लाइक कीजिए। प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए चैनल नेम और वीडियो।